हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल एमके फार्मा में। आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं ग्रीन टच वीएम सिरप के बारे में। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि ग्रीन टच वीएम सिरप क्या होती है, किस कंडीशन में इस सिरप का इस्तेमाल किया जाता है, क्या इसके साइड इफेक्ट्स हैं, वो जानेंगे कि कितनी कीमत देकर हम इसे मेडिकल स्टोर से खरीद सकते हैं। तो वीडियो में अंत तक जरूर बने रहें, वीडियो को स्किप ना करें। यदि आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि हम ऐसे ही दवाओं से रिलेटेड, मेडिसिन से रिलेटेड जानकारी, इंफॉर्मेशन लेकर आते रहेंगे। तो दोस्तों, सबसे पहले हम ग्रेंटेस पीएम सिरप आते होती है। ग्रेंटेस पीएम सिरप एक कॉम्बिनेशन दवा होती है जिसका इस्तेमाल खांसी के इलाज में, यदि किसी व्यक्ति को ग्लूकोज जमा हुआ है, बलगम जमा हुआ है, आंख में, नाक में, कान में या फिर फेफड़ों में किसी प्रकार का बलगम जमा हुआ है, तो उस बलगम को बाहर निकालने के लिए आप ग्रीन टेस्ट पीएम सिरप का इस्तेमाल किया जाता है। ग्रीन टेस्ट पीएम सिरप का इस्तेमाल एलर्जी के लक्षणों के इलाज में भी किया जाता है। जैसे कि यदि किसी व्यक्ति को छींके आ रही हो, नाक बह रही हो, आंखों से पानी आ रहा हो, तो इसी कंडीशन में वह व्यक्ति ग्रीन टेस्ट पीएम सिरप का इस्तेमाल कर सकता है। तो यदि हम बात करें दोस्तों ग्रीन टेस्ट पीएम सिरप की कंपनी की, तो ग्रीन टेस्ट पीएम सिरप को फ्रैंको इंडियन फार्मास्यूटिकल्स प्राइवेट लिमिटेड द्वारा बनाया जाता है, जिससे कि आप किसी भी नजदीकी मेडिकल स्टोर से 116 रुपए देकर खरीद सकते हैं। यदि हम बात करें इसके केमिकल कंपोजिशन की, तो यह दो दवाओं से मिलकर बनी होती है, जिसमें कि आपको पेरोटेलियम सल्फेट देखने को मिलता है और ब्रोमहेक्सिन हाइड्रोक्लोराइड देखने को मिलता है। यदि हम बात करें इनकी स्ट्रेंथ की या फिर मात्रा की, तो टेबुटेलिन 2.5 mg और प्रोमहेक्सिन 8 mg मिला हुआ होता है। अब आगे की वीडियो में हम डिस्कस कर लेते हैं दोस्तों लिंटेसियम सिरप के यूजेस के बारे में। तो लिंटेसियम सिरप का इस्तेमाल बलगम वाली खांसी के इलाज में किया जाता है। यदि किसी व्यक्ति के नाक में, गले में, फेफड़ों में बलगम जमा हुआ है, तो उस बलगम को बाहर निकालने के लिए लिंटेसियम सिरप का इस्तेमाल किया जाता है। यदि हम बात करें इसके साइड इफेक्ट्स की, तो साइड इफेक्ट्स में नोसिया हो सकता है, वॉमिटिंग हो सकती है, पेट फूल सकता है, दस्त लग सकता है, चक्कर आ सकते हैं, पसीना आ सकता है, त्वचा पर किसी प्रकार के रैशेस हो सकते हैं, व एलर्जिक रिएक्शंस देखने को मिल सकती है। ये कुछ साइड इफेक्ट्स होते हैं जो ग्रेनेटेड बीएम सिरप का इस्तेमाल करने पर देखे जाता है। यदि हम बात करें दोस्तों ग्रेनेटेड बीएम सिरप के डोजेस की एंड की किस प्रकार से इस्तेमाल करना चाहिए, तो ग्रेनेटेड बीएम सिरप को आप सुबह शाम दोनों टाइम खाना खाने के बाद 10-10 ml इस्तेमाल कर सकते हैं। आप खाना खाने से पहले भी सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। बस आपको 15 से 20 मिनट तक पानी का इस्तेमाल नहीं करना। देखिए हम बात करें दोस्तों लंदन बियर सिरप के सब्स्टिट्यूट्स की एंड किसके विकल्प की, तो आप विकल्प बियर सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं, जो कि टीवी मोरिस फार्मा लिमिटेड द्वारा बनाई जाती है, या फिर आप कोलिंटस बियर सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं, जो कि मेडली फार्मास्यूटिकल्स का प्रोडक्ट होता है। ये कुछ सब्स्टिट्यूट्स और विकल्प होते हैं। यदि आपको अपने आसपास के मेडिकल स्टोर पे विंटर्स बीएम सिरप नहीं मिलती है, तो आप इन विकल्पों का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हमने डिस्कस किया ग्रीनटस बीएम सिरप के बारे में। आई होप कि आपको आज की वीडियो अच्छा लगा होगा। यदि वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू।